हाँ जी नमस्कार जी। डूब गया लाल किला, डूब गया आईटीओ, डूब गया है जी कनॉट प्लेस। भागती दौड़ती दिल्ली की रुक गई है जी पेस। पता कर रहा हूँ जी इस हालत का कौन है जिम्मेदार। हरियाणा से छोड़ा गया पानी या हिमाचल से आई है बौछार। बड़ा क्लोरीन है क्या पानी में? ये या यमुना का पानी हमारा कलिंदी कुंज वाला। एक एक को हिसाब देना होगा, एमसीडी को जवाब देना होगा। ओ सॉरी, एमसीडी तो मेरे पास ही है जी, सॉरी। सब धुले हुए हैं जी, सब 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 धुले हैं जी।